वेल आप लोगों के साथ मैं भी पहली बार देखूंगा एक्चुअली फर्स्ट फोर एपिसोड्स और रियली एक्साइटेड टू वॉच इट बिकॉज मैंने बहुत बस कल एक आधे घंटे की प्रेस कॉन्फ्रेंस में मैंने क्लिपिंग्स देखी थी ऑफ द शो जैसे आप लोगों ने देखी थी. सो आई एम रियली एक्साइटेड. आई थिंक शो बहुत अच्छा बना है, बहुत इंटरेस्टिंग है, बहुत मिस्टीरी, बहुत मिस्ट्री और बहुत थ्रिल एलिमेंट है. तो आई थिंक मज़ा आएगा आप लोगों को भी धीरे धीरे देखने में. मैं भी वेट कर रहा हूँ आप लोगों की तरह. आई थिंक हम सबके गेस्ट आएंगे. आई थिंक तो बहुत सारे लोग आने वाले हैं एंड होपफुली लोगों को पसंद आया यार. बस थैंक यू. मैंने ना थोड़ी सी चीटिंग कर ली है. मैं एक्चुअली रुक नहीं पाई. कल रात को रिलीज़ किया फर्स्ट फोर एपिसोड्स, तो मैंने जाके देख लिया. तो आई एम सपोज टू सी द होल थिंग एट द स्क्रीनिंग विद माई कास्ट एंड क्रू, बट आई ऑलरेडी सीन इट. आई मीन सीन द फर्स्ट फोर एपिसोड्स एंड आई एम क्वाइट एक्साइटेड एक्चुअली. I have my thoughts, but I'm going to share them once everyone's watched them. But it looks really nice, and it's turned out better than I'd expected it to. So let's hope. I'm just waiting for everyone to see it and actually having a good time, because we are actually meeting a lot of the crew today, and you know, very close friends and all. So hopefully it'll be a happy evening. Okay, काफी लोगों ने देख लिया है और तो क्या response आ रहे हैं भी, क्या compliments अभी आपको? Some people I know have seen it and they messaged me saying they really liked it and they can't wait for. Also, you know, I also believe in binge watching shows, and I can't really wait for weeks after weeks to sort of for the episodes to come out. So I am not a big fan of this format, I have to be honest. In fact, the problem is that even we won't be able to see the whole series and we have to wait with you guys. So I actually don't know what I have done. I will only find out with you guys. So wo bahut zyada ek anticipation, you know, it's nice to see everything together and get done with it. So I don't know, but till the fourth episode people have really liked it, actually really liked it, and they're all complaining that they'll have to wait now for the episodes to come out. बहुत ही सच में बहुत अच्छा रहा. दे आर एक्चुअली बिन वन ऑफ द बेस्ट प्रोड्यूसर्स आई वर्कड विथ, एंड टू पीपल दैट वी वेरी क्लोजली वर्कड विथ वर नमित शर्मा, हु आई मेट द फर्स्ट टाइम. एक्चुअली उन्हीं से मेरी मीटिंग हुई थी. उन्होंने मुझे नरेशन जो पहली बार दिया था उन्होंने दिया था. एंड बिग रीज़न फॉर मी टू डू द सीरीज वॉज नमित एक्चुअली. एंड दिस वुमन राइट हियर, कम हियर. The man and the woman in black, come here, Namrata, with her beautiful hair. This is Namrata, and yeah, मैं बहुत bitching करी तुम्हारी. देखिए हाँ, बहुत बहुत मेरी बारी. चलो जाओ. So yeah, so even Namrata, she is also the production designer and the producer of the show, and it's incredible what they've pulled off. So both Namrata and they work, and Supan, that unit works so closely, and they know each other for 20 years. So the communication is so silent and so organic in a way, and you exactly know what each other's temperaments are. You've worked together for years, so it was really chilled out. And I keep saying we shot 13 episodes in 20 days, which is really unheard of. Nobody does that. I mean, it's really suicidal. And obviously it was very hectic, but set pe na itna shant, calm,
शांत तो नहीं क्योंकि सुपर शांत नहीं रह सकता, बट इलेक्ट्रीफाइंग, बहुत ही एक पॉजिटिव वार्म हैप्पी एनवायरनमेंट होता था, तो स्ट्रेस बिल्कुल नहीं पता चला हमें जो शूट का. सो दैट वाज इट वाज रियली रियली वेरी ब्यूटीफुल. बिग सनी जी इज ग्रेट इन अ वे, फर्स्ट टाइम. सबका देखो, हम सबका एज ह्यूमन बींग्स वी हैव अ dark side and a not so dark side, it's more or less dark, but you know there is a lot of black and there is a lot of white, and we choose to be different shades, you know, at different points in life, depending on where you are at that point in your life, what are your circumstances, what your insecurities are, what actually drives you, motivates you, what are the choices that you make, and at every point in our lives we are constantly making choices, right? Choices that can have a huge repercussion in your own lives and other people's lives. But hum jab decision lete hai to shayad ekdam moment pe le lete hai, utna soch ke nahi lete hai, ya phir hum pros and cons utna sochte nahi hai. So all of that. So you see real characters in this who take decisions and whatever unfolds like one after the other, you know, it keeps and there's so much thrill, like it's a thriller, so it's very very exciting. Yes, so guys, all good. एक्सपेक्ट जब आप किसी और काम देखने आते हो ना तो एक्सपेक्ट करते हो अच्छी फिल्म हो, अच्छा अच्छी वेब सीरीज हो या अच्छा शो हो. हम लोगों को मैंने पढ़ रखा है और मैंने काफी मतलब जब डबिंग चल रही थी या जब हम शूट कर रहे थे तो वी नो व्हाट वी शॉट. आई एम जस्ट होपिंग कि एक साथ व्हेन यू पुट थिंग्स टुगेदर ना, क्योंकि आप अपना सीन करते हो और निकल जाते हो, और एक वेब सीरीज जब हमने शूट की, जब बिग सिनर्जी मेरे पास आया और उन्होंने बोला कि स्केल बड़ा दिखाएंगे बट हमारा शेड्यूल टाइट है, सो यू वर्क रियली हार्ड और बहुत जल्दी जल्दी करते हो, एंड देन मेरे को ये एक्साइटमेंट है, मुझे ये देखना है हाउ इज इट कम टुगेदर, बिकॉज छह अलग अलग कैरेक्टर हैं, उनकी दोस्ती, उनकी डार्क साइड, कॉम्प्लिकेशंस, कौशिकी के साथ क्या होता है और उसके बाद वो कैसे सॉल्व होता है, डज इट कम आउट लाइक दैट. फिलहाल हम लोगों ने सब सोशल मीडिया के थ्रू काफ़ी अपने फैंस को बोला कि देखो, सो दे ऑलरेडी स्टार्ट सेइंग कि अरे बाकी के एपिसोड्स कहाँ हैं, विच मीन्स अ गुड साइन दैट देर हुक्ड, एंड दैट्स द बेस्ट थिंग कि अगर लोगों को चार एपिसोड के बाद और भी देखने का मन कर रहा है, इट्स अ ग्रेट साइन, सो आई एम हैप्पी. मेरे फैमिली वाले तो वैसे ही बड़े खुश हैं कि अगर कभी मैं कुछ यूनिफॉर्म पहनकर कोई काम करता हूँ तो वैसे ही वो वाली फोटो रख लेते हैं और घर गांव भेज देते हैं कि हाँ भाई पुत्र यूनिफॉर्म चाहिए, यू नो, सो दे आर वेरी हैप्पी, दे आर ऑलवेज हैप्पी एंड वेरी सपोर्टिव. इट्स गुड टू सी कि जो आज का जो यूथ है ना, दे कनेक्टिंग टू द शो एंड द फीडबैक इज इंस्टेंट. एक ही टाइम पर आपके ट्विटर या इंस्टाग्राम पे कहीं ना कहीं जावा आ जाता है कि यार ये रोल सही था, ये सही था. अभी वो सवाल पूछते हैं कि होगा क्या आगे. इट्स अ गुड थिंग, फ्रेंड्स एंड फैमिली आर हैप्पी, दे लाइक द ट्रेलर, दे लाइक द प्रोमो. कुछ लोग जो बाहर हैं जहाँ पर है नहीं व्यू, वो कह रहे हैं कि हमारे को किस तरीके से देखें, सो आई एम ट्राइंग टू फिगर आउट, प्रोड्यूसर से बात करके कि एक DVD बनाकर उनको भेजें या ना भेजें. सो ऑल इन ऑल वेरी गुड एंड नाउ वेर वेरी एक्साइटेड. दिस इज आर डायरेक्टर, मतलब वो प्रमोशन से ज़्यादा वो कह रहे हैं कि मैं इंजॉय कर लूँ. सो द होल कास्ट इज हियर एंड वी आर जस्ट हैविंग अ ग्रेट टाइम. सो एवरी वीक, हर हफ्ते एक एपिसोड आएगा, एंड आई थिंक क्यूरियोसिटी बिल्ड करने के लिए. बट मेरे को ऐसा लग रहा है कि मैं अगर लोगों को ज़्यादा ही उतावलापन हो गया, बिकॉज आज की जो जनरेशन है ना उनको जल्दी चाहिए, उनको उनके साथ टाइम नहीं है, तो मैं उनको बोल रहा हूँ कि शायद फिनाले के 2-3 एपिसोड एक साथ एक ही हफ्ते में निकालते, बिकॉज पीपल लाइक टू वॉच, बिंज वॉच. और बेस्ट पार्ट अबाउट द इंटरनेट इज़ कि आपको ये नहीं कि 7 बजे घर पे पहुंचना ही है, टीवी के सामने बैठना है, ये आपके फोन्स पे हो सकता है, कंप्यूटर पे हो सकता है, काम की जगह पे हो सकता है, व्हाइल यू ट्रैवलिंग,
and that's when you want to watch it together. I also like to binge watch, but let's see how this works. क्योंकि सब रेडी है तो जैसे ही एक दो हफ्ते में अगर समझ आ रहा है कि लोग ज़्यादा उतावले हो रहे हैं और अच्छे कमेंट से वो बदलने लग पड़ेंगे कि अरे वेट करना मुश्किल हो रहा है देन दे प्रॉब्ली चेंज द स्ट्रेटजी बट फिलहाल चार एपिसोड और उसके बाद हर हफ्ते एक एपिसोड काफ़ी फील्स ब्रो ये सो ये जो प्लेटफॉर्म है ना इनके इनका जो नज़रिया है बहुत कूल है ये लोग जो नई नई स्टोरी सुनाना चाहते हैं यंग स्टोरी सुनाना चाहते हैं उनमें इन्वेस्ट कर रहे हैं वो रिस्क ले रहे हैं तो वो जैसे अगर हम लोग एक साथ टीवी देख रहे होते हैं कुछ देख रहे हो तो हम यही बोलते हैं काफ़ी फील्स है ब्रो सो इट्स दैट इट्स चिल्ड आउट और जो लोग काम कर रहे हैं ना इन्होंने बहुत अच्छी तरह से छांट के लोगों को लिया बिकॉज जो क्रिएटिव लोग काम कर रहे हैं वेरी कूल एंड दे अंडरस्टैंड द यूथ टुडे बिकॉज सब कह रहे हैं अभी डिजिटल वेब सीरीज बट अच्छा वेब सीरीज बनाना भी इतना आसान नहीं है क्वालिटीज क्योंकि आज की डेट में हमारे फोन पे हम सब कुछ देख सकते हैं फ्रॉम फिल्म्स टू एवरीथिंग सो इफ देयर इज अ वेब सीरीज नॉट अप टू द मार्क तो कोई कुछ और देख लेगा राइट एक सेकंड लगता है चूज करने में कि ये नहीं देखना मेरे को अगला वाला देखना है सो दैट इज व्हाई दिस टीम इज गुड एंड एवरीथिंग इज वर्किंग सो वी आर जस्ट गोना वॉच इट एंड हैव फन तो जब मैं टेलीविजन में काम करता हूँ जो यूथ चैनल में जिसमें काम करता हूँ उसमें मैं ना आई एम माई सेल्फ आई एम नॉट प्लेइंग अ कैरेक्टर तो उसमें अगर मैं गुस्सा हूँ या मैं मज़े कर रहा हूँ तो इट्स एक्चुअली मी इट्स अ पार्ट ऑफ मी जो आपको देखने को मिलता है जब मैं ऑडिशंस पे होता हूँ या कोई टास्क किसी को समझा रहा होता हूँ दैट्स व्हेन आई एम प्लेइंग अ कॉप और अ कैरेक्टर इट्स वेरी एक्साइटिंग फॉर मी टू पुल इट ऑफ तो जब मैं अपने रोडी से स्विच रहे होता हूँ तो मुझे मज़ा आता है बिकॉज इट्स लाइक दैट्स व्हाट आई डू बट यहाँ पर होता हूँ तो यहाँ पर जब मैं व्हेन आई पुल इट ऑफ अ डायरेक्टर बोलता है हाँ ये सही था दैट्स अ सेंस ऑफ अचीवमेंट जो अलग है तो हर जगह मुझे मज़ा सही आता है बट सबसे ज़्यादा मज़ा आता है मुझे जब मैं कुछ खेल रहा होता हूँ या कुछ एडवेंचर कर रहा होता हूँ और वो काम भी होता है फिर मुझे ऐसा लगता है कि दिस इज़ लाइक अ पेड हॉलीडे इफ आई एम रिवर राफ्टिंग और सो स्क्वाड्रन है एक चीज़ जो मैं डिजिटली करता हूँ उस पर बहुत मज़ा आता है बिकॉज हम खेलते हैं बच्चों को हम इंकरेज कर रहे हैं कि बी एक्टिव एंड एक्टिव रहने में अगर आपको मज़े भी आ रहे हैं ना दैट्स द बेस्ट फीलिंग थैंक यू गाइज एंजॉय अगर आप ऊपर देखोगे ऐसे अच्छा हाँ रेडी हाँ रेडी रेडी देखिए मुझे तो कोई भी नया कंटेंट देखने में बहुत मज़ा आता है और खासकर जब मेरे दोस्त इन्वॉल्व हों वो लोग इन्वॉल्व हों जिन्हें मैं जानता हूँ चाहे प्रोड्यूसर्स हों डायरेक्टर हों इस केस में बिग सिनर्जी हैं नमित हैं नमित शर्मा जिन्हें मैं सालों से जानता हूँ और ऑफ कोर्स इन एक्टर्स का मैं बहुत शौकीन हूँ नमित दास का मैं काम देखता हूँ ओमकार को हम सब ने देखा हुआ है तो एंड इट्स सच अ डार्क थ्रिलर द डार्क साइड ऑफ फ्रेंडशिप इज सच अ गुड वन लाइन
कि ये तो मैंने वैसे भी देखना था, ये तो लक की बात है कि नमित ने मुझे इनवाइट कर लिया आप लोगों के साथ देखने के लिए। और व्यू के साथ मेरा बहुत पुराना रिश्ता है, इनफैक्ट मैंने अपनी डिजिटल करियर की शुरुआत व्यू के साथ की है, तो व्यू की जो प्रोग्रामिंग है वो खासकर मुझे बहुत पसंद है और आप सबको भी देखनी चाहिए। जी उसके बारे में तो बात ही नहीं कर सकते, वो बिग सिनर्जी उधर से ही, ये वो कुछ नए शो की बात कर रहे हैं बिग सिनर्जी में, हमें नहीं मालूम। क्या क्या बोली जी? देखिए एक्टर का कंफर्ट प्लेटफॉर्म से नहीं होता, एक्टर का कंफर्ट कंटेंट से होता है, मेकर्स से होता है, प्रोड्यूसर्स से होता है, डायरेक्टर्स और स्क्रिप्ट से होता है। खासकर कोई भी एक्टर मुझे नहीं लगता ऐसा होता है जो ये बोलेगा मैं फिल्म में कंफर्टेबल हूँ, मैं वेब पे कंफर्टेबल नहीं हूँ, या मैं टेलीविजन पे कंफर्टेबल हूँ, मैं मोबाइल कंटेंट पे कंफर्टेबल नहीं हूँ। आज हम सब चाहे ना चाहे लगातार इंटरनेट पे हैं, तो ये एक ऐसा मीडियम है जिसमें हम सब बहुत बहुत कंफर्टेबल हैं मुझे लगता है। जी जी जी, डार्क साइड ऑफ फ्रेंडशिप के लिए ये बड़ा ही इंट्रीगिंग वो है स्टेटमेंट कि फ्रेंडशिप की एक डार्क साइड होना, यू नो, क्योंकि ज़्यादातर हम उन्हीं को फ्रेंड्स बनाते हैं जिनकी डार्क साइड हमें अफेक्ट नहीं करती और हमारे लिए सिर्फ पॉजिटिव साइड्स होती हैं। तो मैं एक्साइटेड नहीं हूँ, पर मैं डेफिनेटली इंटरेस्टेड हूँ देखने में कि ये कैसे दर्शाया गया है। जी थैंक यू थैंक यू थैंक यू। एक्सपेक्ट कर रही हूँ, आई एम रियली एक्साइटेड बिकॉज आई थिंक द डिजिटल वर्ल्ड इज लाइक टोटली ब्रेकिंग आउट विद रियली अमेजिंग कॉन्सेप्ट्स एंड एक्साइटेड हूँ, स्पेशली व्हेन इट कम्स टू एनीथिंग ऑन द डिजिटल वर्ल्ड। आई थिंक बहुत ही अच्छे अच्छे कॉन्सेप्ट्स आ रहे हैं, इट्स बीइंग एक्सट्रीमली क्रिएटिव, इट्स द काइंड ऑफ वर्क एनी एक्टर वांट्स टू डू, एंड ऑफ कोर्स आई नो नमित, आई नो बिग सिनर्जी, एंड आई एम रियली रियली एक्साइटेड फॉर दिस बिकॉज इट इज अ शो अबाउट द डार्क साइड ऑफ फ्रेंडशिप। एंड आई थिंक हर इंसान में एक पॉजिटिव और नेगेटिव होता है, इट्स लाइक व्हेन अ बंच ऑफ नेगेटिव्स गेट टुगेदर ऑफ डिफरेंट फ्रेंड्स देन व्हाट हैपेंस। So I'm excited to see it, and I wish them all the very best. Namit is fab, so I'm pretty sure it's going to be amazing. Sir, we have seen you in different roles, different roles. मैं कुछ नहीं बोल रही हूँ, मैं कुछ नहीं, जैसे कि आप जानते हो टीवी वेब आजकल हर चीज़ में कुछ फाइनली होने में बहुत टाइम लगता है और बहुत ओकेज होने पड़ते हैं, तो देयर इज नो पॉइंट कमेंटिंग ऑन समथिंग क्योंकि बहुत चीज़ें आती है और चली जाती है और पता भी नहीं चलता, सो लेट्स जस्ट नॉट टॉक अबाउट इट टिल समथिंग एक्चुअली हैपेंस।
I'm excited to see this because firstly, I'm a big fan of like thrillers. Shows jahan, which keep you like, jaise main shows, jaise, I'm watching this show called on Hotstar, The Night Off. I watch the show called The Sinner. You know, shows that keep you gripped and that abhi next kya hoga, kya ho sakta hai. I'm a big fan of such shows. So I really am looking forward to see this and yeah. So Hasan and I, we are talking about friendship. So friendship ke dark side ke baat hum kar rahe hain, lekin who's your best friend jise jiska chahe dark side ho chahe light side ho, kaun aisa hai jise aap apni har cheez share karte ho in your life? See, I don't have one best friend. Hum school mein nahi hai jo hum kehte hain ki my one best friend. I have a lot of good friends. Or I have not seen the dark side of any of them, and I hope that I don't have to. Hum bahut hi positive, happy log hai. So when it comes to seeing the dark side of friendship, that's why these shows are made. Okay, bye. I said that is bad. Thank you. Sir, people take it.